क्या पत्थर और क्ले को मिला के पेंटिंग पॉसिबल है? अब ये तो ट्राई करके ही पता चलेगा। दरअसल हुआ कुछ ऐसा कि हाल ही में मैं एक गिफ्ट शॉप गई और मुझे दिखा वहाँ एक बर्ड। दोस्त के घर गई तो वहाँ भी वही बर्ड, और हद तो तब हो गई जब कलीग्स के डेस्क पे भी मुझे वो बर्ड दिखा। मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि ऐसा क्या खास है इस बर्ड में। फाइनली गूगल बाबा से पूछा कि बताओ जरा इसके बारे में, और जवाब सुन के मेरी आंखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि उल्लू सबसे समझदार पक्षियों में से एक निकला और लक्ष्मी माता की सवारी भी, और इसीलिए उल्लू को घर